हेलो गाइज, आज की वीडियो आपके लिए लेकर आया है ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट मोड ऑन ऑफ कैसे करें। सो गाइज वीडियो स्टार्टिंग से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज सबसे पहले को फोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। फोन की सेटिंग ओपन करने के बाद गाइज आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद गाइज आपको यहाँ पे साउंड का ऑप्शन आएगा, साउंड ओपन कर लेना है। साउंड ओपन करने के बाद गाइज आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप देखते हैं ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट, हमारा ये ऑप्शन आ गया। तो इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पे ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट्स हमारा मोड आ गया। तो जो आइकन पे क्लिक करते हैं साथ ही हमारा ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट्स मोड ऑन हो जाएगा। सो गाइस मैं इस पे क्लिक करता हूँ। अब हमारा ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट्स मोड ऑन हो चुका। सो गाइस इसे ऑफ कैसे करें, जैसे इसे ऑन करा वैसे इसे आप ऑफ कर सकते हैं। अपनी सेटिंग में जाके ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट में जाके इसे मोड ऑफ कर सकते हैं। तो गाइस मैं इस पे क्लिक करूंगा, अब हमारा मोड ऑफ हो चुका है। सो गाइस ये करना बहुत इजीली अपनी सेटिंग में जाके कर सकते हैं। सो गाइस वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी कोई भी लेटेस्ट वीडियो पर जल्द से जल्द आ सके, आप हमारी वीडियो देख सके और अपने फोन की प्रॉब्लम सोल्व कर सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।